हरे कृष्णा। डिवोटी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। फेस्टिवल्स में बहुत ज़्यादा लड्डू, मिठाई, मंडा, फीस्ट में बहुत सारा मीठा खा लिया, बूंदी के लड्डू, बेसन के लड्डू। अब छाती में जलन मच रही है, खट्टी डकार आ रही है, छाती जल रही है, मुंह में कड़वा पानी भर गया है, तो होम्योपैथी की रोबिनिया 30 या आयरिस वर्सिकलर 200 5-5 ड्रॉप्स गर्म पानी में डाल के ले लीजिए। सारा एसिड, सारा पित्त सब शांत हो जाएगा। हरे कृष्णा। थैंक यू वेरी मच।